हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे नॉकिंग और डेटोनेशन के बारे में कि नॉकिंग और डेटोनेशन क्या होता है। आपने कभी सुना होगा कि इंजन में नॉकिंग या डेटोनेशन की वजह से कार या फिर अन्य कई वाहन के परफॉर्मेंस खराब हो जाता है, या जब आप गाड़ी स्टार्ट करते हो तो उस समय इंजन में कुछ प्रॉब्लम होने से इंजन से आवाज़ आता है इस तरह के। जब भी आप अपने कार को किसी इंजीनियर या मैकेनिक के पास ले जाते हो तो वो बोलता है इसमें नॉकिंग या डेटोनेशन की समस्या है। तो ये नॉकिंग और डेटोनेशन होता क्या है और इसके होने का कारण क्या है, आइए जानते हैं। पहले हम बात करते हैं नॉकिंग के बारे में। नॉकिंग का मतलब होता है आवाज़। आप देखे होंगे इंजन को स्टार्ट करने के बाद अगर इंजन में कुछ प्रॉब्लम होता है तो इंजन से खट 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 आवाज़ आता है। इसी आवाज़ को नॉकिंग कहते हैं। इंजन में नॉकिंग दो कारणों से होता है, प्री इग्निशन, डेटोनेशन। इंजन में इग्निशन से पहले ही फ्यूल का जल जाना जिसे प्री इग्निशन कहते हैं। इंजन सिलेंडर के अंदर एयर फ्यूल के मिक्सचर का गलत वक्त पर इग्नाइट होना जिससे काफ़ी हार्मफुल गैसें बनते हैं और इंजन में प्री इग्निशन का समस्या होने लगता है। इंजन सिलेंडर के अंदर पिस्टन स्मूथली चलना चाहिए और ये स्मूथली तब चलेगा जब एयर फ्यूल का मिक्सचर सही तरह से होगा। लेकिन जब एयर फ्यूल का मिक्सचर सही तरह से नहीं होता है तब पिस्टन को प्रेशर क्रिएट करना पड़ता है जिसके वजह से इंजन में नॉकिंग शुरू होने लगता है। इंजन में पिस्टन के ऊपर कार्बन जमा हो जाता है। ये जमा हुआ कार्बन एक हॉटस्पॉट का काम करता है। जब पिस्टन कंप्रेशन स्ट्रोक में एयर को कंप्रेस करता है उस समय प्रेशर और टेम्परेचर बढ़ जाता है जिसके कारण स्पार्क प्लग में स्पार्क होने से पहले ही कंबशन चैम्बर में आग लग जाता है। स्पार्क से पहले फ्यूल का जलना ही प्री इग्निशन कहलाता है। अब हम ये जानेंगे कि प्री इग्निशन होते क्यों है। तो इनके कई कारण होते हैं, जैसे कंबक्शन चैम्बर में कार्बन का जमा होना, वाल्व टाइमिंग का गलत होना, वाल्व सीट पर वाल्व का अच्छी तरह से ना बैठना जिससे प्री इग्निशन होने का चांस रहता है, पिस्टन रिंग घिस जाना, पिस्टन रिंग के घिस जाने से भी प्री इग्निशन होने लगता है, कूलिंग सिस्टम सही तरह से काम न करना। कूलिंग सिस्टम सही तरह से काम न करने से इंजन अत्यधिक गर्म हो जाते हैं। लो ऑक्टेन रेटिंग वाला फ्यूल का यूज करने से भी ये प्री इग्निशन होता है। ऑक्टेन रेटिंग क्या होता है इसके बारे में जानने के लिए ऑक्टेन नंबर और सीटन नंबर का वीडियो हम अलग से बनाए हैं। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जरूर देखें। जैसे पेट्रोल इंजन में इन कारणों से प्री इग्निशन होता है, डीजल इंजन में इन कारणों से डेटोनेशन होता है जिससे इंजन में नॉकिंग होने लगता है। डीजल इंजन में प्री इग्निशन नहीं होता क्योंकि उसमें स्पार्क प्लग नहीं होता है और कंप्रेशन स्ट्रोक में सिर्फ एयर कंप्रेस होता है जिससे प्री इग्निशन होने का चांस नहीं रहता है। तो इंजन में जो भी आवाज़ आता है उसे हम नॉकिंग के नाम से जानते हैं। और इंजन में होने वाले समस्या जैसे पिस्टन रिंग घिस जाना, इंजन में कार्बन का जमा होना, वाल्व टाइमिंग सही न होना, कूलिंग सिस्टम सही तरह से काम न करना, लो ऑक्टेन रेटिंग फ्यूल का होना, इन्हीं कारण को हम डेटोनेशन कहते हैं। तो फ्रेंड्स, नॉकिंग और डेटोनेशन क्या होता है आप समझ गए होंगे इस वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि ऑटोमोबाइल के हर एक वीडियो का जानकारी आपको इस चैनल पर मिलते रहेगा। धन्यवाद।